जय जगन्नाथ सांग मैंने तो सांग मैंने आपण मैंने होम थिएटर रिपेयरिंग करछंती आज आपण मान को होम थिएटर जो स्पीकर बेस स्पीकर आपण मानकर पड़पड़ आवाज आउ सौ सौ वॉल्यूम बढ़ी होची कमी होची तो आपण मान को रिपेयर विषय आज आपण मान को वीडियो लेके आछि तो आपण मान साउंड सुनि पाछे देखंतु ओबळे आवाज आछी केते बेस बाहर पड़छि केते फटा आवाज आछी तो फास्ट आपण माने कोन करिवे यार बैक साइड फास्ट खोलिवे तो आपण माने प्राय एथिरे 2030 नले आपण मान 2050 आइस लगी थाए तो आपण माने आइस को प्राय चेंज करंती किंतु ये प्रॉब्लम भी थरे थरे होता है माने सॉल्व हुएनी पुणी से भली आरंभ हो जाए तो देखि पारते सामाने एथिरे देखंतु सब आइस आ रेजिस्टेंस भी चेंज कली किंतु तथापि ये प्रॉब्लम सॉल्यूशन हेउथिला तो सेति पई मु आज आपण मान को वीडियो नै के आछि तो देखि पारते यार देखंतु सब गुड़िक 2030 आइस भी चेंज करछि आ सहित कैपेसिटर डायोड भी चेक करछि सब ठीक ठाक रही कौन प्रॉब्लम ना ता सहित देखंतु i8 पिन वाला ताको भी मु चेंज करछि कौन प्रॉब्लम ना तो देखि पारथिबे तो मु आपण मान गोटे जिंस आज देखौछि आपण मान नोटिस करंतु बेले बेले आपण मान भी एभली प्रॉब्लम को फेस करथिबे तो शॉर्ट हो जाए तो शॉर्ट हवा द्वारा कहीं शॉर्ट हुए मुझे आपण मान देखौछि तो सामान देखंतु वर्तमान म्यूजिक बजेल देखंतु या पर देखंतु मो ट्रांसफार्मर ऊपर एतरे हाथ बाडौछि देखंतु आवाज ठीक हेउछि बेस ठीक दउछि तापर आपण मान लक्ष्य करंतु एपरी हबार मुख्य कारण होछि जेतले ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो जाए ट्रांसफार्मर भी हीटिंग हो जाए तो हीटिंग हवा द्वारा ट्रांसफार्मर भीतर वायर गुड़िक शॉर्ट हो जाए तो से ट्रांसफार्मर रेजिस्टेंस ठीक से हुए ना और वोल्टेज भी आउटपुट ठीक से करे ना तो से ये प्रॉब्लम आसता है तो आपण मैंने ट्रांसफार्मर को चेंज करदे आपण मानकर ये प्रॉब्लम ठीक हो तो देखिए सांग मैंने देखो बाड़ेला बेलू चलुची ठीक तापर बंद हो तो ये वीडियो देखा चैनल को सब्सक्राइब वीडियो गोटे लाइक